अरे तो मेरी साइकिल है ना ये। ऐसा धन्य कर रहा रोकड़े, इसका चालान भर रहे। ओके। कागज और लाइसेंस के 3000 रुपए लिख और हेलमेट के 1000 और साइकिल छोड़ के मेरे से मुंह चला रहा उसके भी 1000 लिख और जीएसटी लगा के पूरा 6000 का फाइन फाड़। हाँ चालान काट रहे हैं उस पे भी जीएसटी। मुंह मत चला, 6000 भर। अरे साहब मेरी साइकिल 3000 की है और 6000 मांग रहे तुम। ज्यादा बोल मत, नहीं तो और 1000 बढ़ जाएंगे। एड़ा समझ रहे है। एक काम करो साहब, ये साइकिल ही जमा कर लो। ए चलो रे चलो, पढ़न दे साइकिल। अरे दादा वो साइकिल छोड़ दिया तूने। अरे भंगार साइकिल का क्या करेगा वो, देख अब भी बुलाएंगा वो साइकिल लेने। ए रुक रे, इकड़े इकड़ी है, देख बोला था ना मैंने बुलाएंगा, मेरे को मालूम था। नहीं रख रहे ना साहब, साइकिल ले जाओ क्या? ले जाओ क्या साइकिल? साले 3000 की तो साइकिल है, बाकी के 3000 कब दूंगा? हाँ? अरे क्या साहब मजे में है ना? और ये मेरे बाप साहब, ये तो वही है रिक्शा में 18 आणि हिरो हांडा पे 9 आणि बैलगाड़ी पे 22। 22 नहीं है, 25 भर लिए 25 और मैं मिला के 26। रोक टोक नहीं करेंगे अब, सवाल जवाब पकड़ धकड़। अरे बोलो ना साहब, आज तो हेलमेट भी है, सीट बेल्ट भी है, अब कैसा पकड़ेंगे? अब क्या कायदा लगाएंगे? करा के नहीं एकदम नवा काम। रोकड़े साला खेल रहा है यार अपनों को। पर क्या करते साहेब, कायदे में नहीं बैठ रहा ना वो। अबे एड़े, छोटू ट्रैफिक पुलिस बोलते मुझे, लेता ना इसको भी रिंगण में। हाँ लो साहेब लो। लाइसेंस नहीं मांग रहे क्या साहब? ये क्या कागज पत्तर भी लाया ना? अरे साहब अब क्या मांगेंगे तुम? गोबर? अरे चल ना रे भाई, क्यों गाना लगाया? 20 जाना देखो मैंने। अरे मुंडी अंदर कर, आज तो घेटने का मौका मिला मेरे को इनको। बोले 20 दिया, नहीं तो ले ले तेरे पैसे वापस ले, उतर लीजिए। एक अब बताता इसको कायदा। ए नीचे उतर, नीचे उतर। उधर गाली। अरे उतर रहा ना, सीट बेल्ट तो खोलन दे। हाँ क्या है? लियो क्या हो साहब इसको रिंगन में? हाथ तो लगाना ही मत आज, क्योंकि कायदे में नहीं बैठता मैं। ऐसा कायदे में नहीं बैठता? इधर आ रे, इधर आ। हाँ क्या है? हेलमेट उतार। ये अलग अलग कलर के बैल लेकर कहाँ फिर रहा तू? ओ साहब ये कलर उलर का कुछ कायदा है क्या? ये छोटू का कायदा है। और क्या रे, ये बैलों की सिंगों पे घुंघरू क्यों नहीं बांधा तूने? अरे बाप रे, घुंघरू का भी कायदा है क्या साहब? अबे घुंघरू बजता तो लोगों को लगता बैलगाड़ी आ रही, उसमें क्या हॉर्न न लगे ना आवाज आएंगी पीपी। रोकड़े लिख, बैल के पाँव में जूते नहीं है। अबे बैलों को कौन जूते पहनाता है यार? और ये चाक में ग्रीस भी नहीं है। साहब गाड़ी में बैठने को सीट भी नहीं है और 20 रुपए भाड़ा ले लिया। अरे छचुंदर के मुंह के मुंडी अंदर कर, ये खोल दे सर। क्या रे, तूने इतने बड़े बड़े डंगरे बैलगाड़ी में बढ़ा लिया? इधर आ। ये जानवरों के ऊपर इतने लोगों का बोझा डाल दिया, उनको जाननी है तेरे को जाने। और इधर आ रे, ये क्या है? इधर आ। चल। ये रास्ते से जो तू घान करते जा रहा, इसका क्या रे? मैंने थोड़ी करा साहब, वो बैल ने करा ना। अरे क्या बैल ने करा? सरकार इतना चिल्ला रही स्वच्छता के वास्ते कि साफ सफाई रखो, और तू ये गंदगी फैलाते जा रहा। लाए रे बाप, इन्हें खोद खाद के कायदा लाए रे, क्या काम बड़ा था क्या मालूम आप। बेटा जो ऐसे होशियारा करता ना, उसको ऐसे कायदे में फंसाता। चल ना आधार कार्ड ला। हाँ हाँ आधार कार्ड है ना। अरे बैल तेरा नहीं, ये बैलों का आधार कार्ड बता। अरे बाप, ये बैलों का आधार कार्ड कब से बनने लग गया?
अरे बावले, सरकार ने नया कायदा बनाई, तेरे को मालूम नहीं क्या? बैलों के भी आधार कार्ड बनने लग गए। अरे बाप रे, क्या बात कर रहे हो साहब? हाँ फिर रोक रहे। हो साहेब. इस पर 5,000 का फाइन मार, नहीं दिया तो इसकी गाड़ी जमा कर ले। अरे बाप रे, 5,000 की जगह 10,000 ले लो। पण कसम है मेरे को मेरी माँ की, तुम्हारे सामने अगर पैदल भी चल गया तो। चल छूट। देखा ना कैसे फंसाया उसको? बहुत भारी साहेब, क्या दिमाग लगाए हो तुमने? ये तेरी जुबान बंद कर, पैसे ले उससे। हो साहेब हो. ए थांब. अरे पैसे काढ पैसे. अरे साहब एटीएम घर भूल गए मैं। वो साहेब पैसे नहीं है, बोल रहा मेरे पास ही है. ऐसा पैसे नहीं उसके पास, बैल जमा कर ले उसके। अरे मेरे बाप रे, निकल निक निक. अबे रोक रे। अबे बेटाइम सीढ़ियाँ बजाता, बकरा आ रहा, उसको रोकना। क्या है? क्यों रोके बे तुमने? क्यों रोके? ज्यादा अकड़ मत, फूट जाएंगे ना। क्या रे, इतनी स्पीड जा रहा? गाड़ी चला रहा क्या हवाई जहाज चला रहा? आदमी को जब काम रहता तो स्पीड ही जाता ना। आए आराम से जाने का रहता तो पैदल नहीं चले जाएगा क्या? गर्दन के साथ साथ आवाज में भी अकड़। चल लाइसेंस काट। घर पे है, और पेपर? वो भी घर पे है। अरे तो तू क्यों रोड पे आया? तू भी घर पे रहना था। हाँ? मैं भी घर पे ही था। अम्मा ने चावल मंगाई ना, इससे लेने निकला था। चावल लाने जा रहा? रोक रे। निकाल रहे मसूर की दाल, अन बनाओ इसकी खिचड़ी। रुको साहेब, आप भी गैस लेके आता. रोक रे। अरे बाप, काय झालं साहेब? केस नहीं, केस बना केस। 2,000 का फाइन भर। हो साहेब पाडतो. ए नाव सांग तुझा. ओ साहेब 2,000 का फाइन फाड़ रे, इतने पैसे थोड़ी है मेरे पास। ये तेरे पास है क्या? मैं खुद तुम्हारे भरोसे आता हूँ. फिर कितने? 500 है खाली। एक काम कर, वो दुकान वाले को दे दे जाके। वो सामने क्या? ठीक है देता। अच्छा होगा साहेब, तुमको भी मेरी चाय पानी की बहुत फिक्र रहती है ना. आज रोकड़ा आगा, रोकड़ा. अबे मेरे से 500 वसूल रहा था, अब देख उसको 2,000 का चूना लगाता मैं.